May I have your attention, please? 59,388 Indore, Nagda, fast passenger from Indore via Tera, Ujjain to Nagda is expected to depart at 8 hours 30 minutes from platform number 3. कृपया ध्यान दीजिए, तेरा आरक्षण कक्ष एवं डिब्बों में कोई भी किसी बैग या सामान के साथ संचालित परेशानी घंटा ले रहा है तो इसकी सूचना रेल पुलिस या सुरक्षा अधिकारियों को खुद सूचना पर थाने रेलवे स्टेशन या डिब्बों में बड़ी किसी भी आकस्मिक अनजाने या लावारिस चीज को न छूएं। यदि ऐसी वस्तुएं नजर आए तो पुलिस या रेल कर्मचारियों को तुरंत सूचना दें। गाड़ी में अपनी जगह पर बैठने से पहले सुरक्षा के लिए आसपास कड़ी नजर रखें। किसी भी अनजाने या बिना पहचाने के व्यक्ति का सामान अपने पास न रखें क्योंकि ऐसे सामान में शायद विस्फोटक पदार्थ हो सकते हैं। स्टेशन अहाते में सभी भी तथा आरक्षण कक्ष एवं डिब्बों में कोई भी किसी बैग या सामान के साथ संचालित अवस्था में घूमता हुआ नजर आए तो इसकी सूचना रेल पुलिस या सुरक्षा अधिकारियों को खुद सूचना पर थाने रेलवे स्टेशन या डिब्बों में बड़ी किसी भी आकस्मिक अनजाने या लावारिस चीज को न छूएं। यदि ऐसी वस्तुएं नजर आए तो पुलिस या रेल कर्मचारियों को तुरंत सूचना दें। गाड़ी में अपनी जगह पर बैठने से पहले सुरक्षा के लिए आसपास कड़ी नजर रखें। किसी भी अनजान या बिना पहचान के व्यक्ति का सामान अपने पास न रखें क्योंकि ऐसे सामान में शायद विस्फोटक पदार्थ हो सकते हैं। स्टेशन अहाते में सभी भी तथा आरक्षण कक्ष एवं डिब्बों में कोई भी किसी बैग या सामान के साथ संचालित अवस्था में घूमता हुआ नजर आए तो इसकी सूचना रेल पुलिस या सुरक्षा